नमस्कार दर्शक बंधु, आज सकाल कोएट खबर को आलोक ज्योति ऑल इन वन यूट्यूब स्वागत। दर्शक बंधु, संपूर्ण खबर देखा देखी मुख्य खबर देखा। प्रथम खबर, सक्रिय मौसुमी 5 दिन प्रबल वर्षा। आसंता 5 दिन पर्यंत राज्य में केतेक जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा होगा येलो वार्निंग जारी कर बुधवार अर्थात आज सकाल सुधा ढेंकानाल, अनुगोल, संबलपुर, देवगढ़, कटक, जगतसिंहपुर, बौद्ध, केन्द्रापड़ा जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा एवं पुरी, खोर्धा, नयागढ़, कंधमाल, बलांगीर, बरगढ़, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, मयूरभंज, केन्दुझर, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, गंजाम, नुआपड़ा और सुवर्णपुर जिले में गोटे दुईटी स्थान में प्रबल वर्षा हो पारे। परवर्ती 24 घंटा मध्य बालेश्वर, मयूरभंज, केन्दुझर, सुंदरगढ़, भद्रक में प्रबल अति प्रबल और ढेंकानाल, संबलपुर, झारसुगुड़ा, बरगढ़, अनुगुल, देवगढ़ और जाजपुर में प्रबल वर्षा हेबो बोली पाणीपाग केन्द्र सूचना मिली। परवर्ती खबर है विषधर सर्पदंशन युवकों मृत्यु। डाबुआ थाना अंतर्गत उमराहांडी ग्राम में गतकाली पूर्वाह्न निज जमी काम करुवा समय एक विषधर सर्पदंशन जन युवकों मृत्यु घटी। मृत युवक हेले उमराहांडी ग्रामर देवसिंह भोत्रा 31 वर्ष। एने देवसिंह भोत्रा सान भाई गोपाल भोत्रा डाबुआ थाना एतला देवा पर पुलिस एक मामला रुजु कर तदंत आरंभ कर खबर मिली। परवर्ती खबर है रोजगार पर मोदी सरकार को बड़ योजना। जानतु किए पाइपर लाभ। अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण शिक्षा, रोजगार और दक्षता 1.48 लाख कोटी टंकार व्यवहार कर चलित वर्ष बजेट पर 4टी प्रमुख विषय वस्तु मध्य गोटे होची दक्षता। 5 वर्ष मध्य 20 लाख युवक युवती कुशली करने राज्य सरकार और शिल्प मिलित सहयोग में अर्थमंत्री एक नया योजना प्रस्तुत कर 1 लाख छात्र छात्री को सीधा सड़क ई भाउचर मिलिबो एवं वार्षिक ऋण राशि 3% सुध रिहाती मिलिबो। आदर्श दक्षता ऋण योजना संशोधन द्वारा प्रति वर्ष प्राय 25,000 छात्र छात्री उपकृत हेबे, जहाँकि सरकार द्वारा प्रोत्साहित पांठिर ग्यारंटी सहित 7.5 लाख टंका पर्यंत ऋण प्रदान करिबो। घरोई शिक्षानुष्ठान में उच्च शिक्षा छात्र छात्री को 10 लाख टंका पर्यंत ऋण पर आर्थिक सहायता मिल पारिबो बोली खबर मिली। परवर्ती खबर, आउतरे हेबो नाई नीट यूजी परीक्षा, बड़ आदेश देले सुप्रीम कोर्ट। नीट यूजी प्रश्नपत्र लीक मामलें सुप्रीम कोर्ट बड़ आदेश देइचंती। सुप्रीम कोर्ट कहते जे एही परीक्षा पुनः आयोजित हेबो नाही, कारण परीक्षा बड़ अनियमितता प्रमाणित हो पारि नाही। परीक्षा नियम उल्लंघन दर्शाइबा नहीं कौनसी पर्याप्त प्रमाण मिली नहीं। सर्वोच्च अदालत कहते आउ थे परीक्षा कराइबा ठीक हेबो नाही एवं यह 24 लाख छात्र छात्री भविष्यर कथा बोली कोर्ट कहते। परवर्ती खबर, बजेट घोषणा पर 4000 कमिला सुना रूपा। सुना और रूपा उपरे कस्टम शुल्क ह्रास करने को सरकार बजेट रे घोषणा करिथिबारु मूल्य ह्रास पाइछि। यह ग्राहकों को फायदा देछि। सुना और रूपा मूल्य आज फ्यूचर बाजार में एक बड़ ह्रास सहित कारोबार करुथिबा देखिबाकू मिलिछि। सुनार मूल्य में 4000 रु अधिक टंका ह्रास घटी। मंगलवार संध्यारे 5.44% ह्रास होगा नहीं सुना मूल्य में 4000 टंका ह्रास पाई। पूर्व 10 ग्राम पिछा 67,500 थिला, जहाँ एबे 64,000 रही। पूर्व रूपा किलो 95,000 थिला, एबे 90,000 होइछि बोली खबर मिली। परवर्ती खबर, 12 वर्ष पर बंद हैला एही टैक्स। बजेट रे एमानंकु मिला बड़ उपहार। अर्थमंत्री कहते जे सर्वप्रथम भारतीय स्टार्टअप इकोसिस्टम को मजबूत करने, उद्योगी मनोभाव को प्रोत्साहित करने एवं नव सृजन को समर्थन करने मु समस्त वर्ग निवेशकों एंजेल टैक्स बंद करने प्रस्ताव देउछि। केंद्र बजेट पूर्व शिल्प एवं आभ्यंतरीण वाणिज्य प्रोत्साहन विभाग DPIIT स्टार्टअप उपरे एही शुल्क हटाइबा को परामर्श देथिले। परवर्ती खबर, बजेट 2024 प्रशंसा कले मुख्यमंत्री। केंद्र बजेट को प्रशंसा करिसेंती मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी। या को विकासमुखी और दूरदृष्टि संपन्न बजेट बोली वर्णना करी से कहते जे एथिरे गरीब, महिला, युववर्ग और अन्नदाता को प्राधान्य दिया जाए। बजेट रे कृषि उत्पादकता, दक्षता विकास, निजुक्ति सुजोग सृष्टि उपर गुरुत्व दिया जाए। कृषि क्षेत्र को 2,52,000 कोटी, महिला लगी उद्दिष्ट योजना 3 लाख कोटी टंकार आवंटन चाषी और महिला सर्वांगीन विकास पाई केंद्र सरकार प्रतिबद्धता को दर्शाऊँगी। बजेट रे उभय ग्रामांचल और सहरांचल आगामी 5 वर्ष में 2 कोटी नूतन गृह निर्माण करने को लक्ष्य धार्य करा जायछि बोली मुख्यमंत्री प्रशंसा करिसेंती। परवर्ती खबर, सरकार को ओडुआरे पकाइला राज्यपाल पुओ। विधानसभा विरोधी हंगामा। राज्यपाल पुओं को गुंडागिरी चलिबो नाही। ओडिया पुओ को सुरक्षा आमर दाबी। ओडिया पुओर अपमान चलिबो नाही। कुआड़े गला सरकार को ओडिया अस्मिता, एमिति नाराबाजी रे गतकाली कंपिथिला विधानसभा गृह। बीजेडी और कांग्रेस सभ्यों स्वर एक थिला। स्थिति एमिति होइथिला जे दिन तमाम गृह चली पारिलानी। अपराह्न बीजेडी सभ्य बाचस्पति पडियम उपर को चढ़ी माइक को भांगी देथिले बोली खबर मिली। परवर्ती खबर, आरडीसी और जिलापाल क्षतिग्रस्त अंचल परिदर्शन।
क्षयक्षति आकलन कर क्षतिपूरण नहीं निर्देश। गत 3 दिन धरी लगाण वर्षा जिला को बेहाल करथिला। आज वर्षा थमिबारु समग्र रास्ता फाटिथिला, किंतु गाँ गुड़िक जाइथिबा रास्तार अवस्था शोचनीय हो पड़ी। आरटीसी जिलापाल सचिन पावार मध्य उपस्थित थिले। गतकाली मोटू अंचल गस्त करिबा परे गतकाली बंडाघाटी अंचल बुली लोकंक समस्या बुझिबा सह वर्षारे क्षतिग्रस्त परिवार सह साक्षात करथिले एवं सेमानक क्षतिपूरण पाई निर्देश देथिले बोली खबर मिलिछि। परवर्ती खबर पौर परिषदर वार्ड संयोजकों विक्षोभ और दाबीपत्र प्रदान। 29 विधानसभा घेराव चेतावनी। सहरांचल नागरिक मानक विभिन्न प्रकार सरकारी सेवा और सहायता जोगाई देवा पाई मिशन शक्ति ग्रुप मानक द्वारा चयन करा वार्ड कोऑर्डिनेटर मानक प्राय 1 वर्षरू अधिक हेब विधिवत भाव कार्यर नियोजन कराଯାଉନି किंबा दरमा दिया जाउनी बोली अभियोग करी वार्ड कोऑर्डिनेटर माने प्रतिवाद करिसंती। पौरपालिका और विज्ञापित अंचल परिषद सम्मुख में विक्षोभ करने सह 3 दफा दाबी नहीं निर्वाही अधिकारी जरिया राज्यर मुख्यमंत्री को निजर दायित्व प्रदान करिसंती बोली खबर रही। परवर्ती खबर पूर्व ओडिशा को 5 टाउटर शासन करुथिले। बीजेडी विधायक टेंट बांधुथिले। संसदीय व्यापार मंत्री विधानसभा संसदीय व्यापार मंत्री 5T को 5 टाउटर कही करिसंती कड़ा समालोचना। विरोधी दल बीजेडी राज्यपाल पुओ विरोध में कार्यानुष्ठान दाबी करी ओडिया अस्मिता प्रसंग कथा उठाई शासक दल घेरी। आउ यही समय विधानसभा तत्कालीन 5T सरकार को 5 टाउटरों सरकार बोली कही तात्पर्य करचंती संसदीय व्यापार मंत्री। परवर्ती खबर है बजेट को नहीं खुशी नहांती उद्धव ठाकरे। कहले मोदी ना पसंद महाराष्ट्र योजना करिसंती। मोदी सरकार को बजेट उपरे बड़ आक्रमण करचंती महाराष्ट्र पूर्वतन मुख्यमंत्री तथा शिवसेना यूबीटी नेता उद्धव ठाकरे। बीजेपी को टार्गेट करी से कहते जे एमिति लगुच कि प्रधानमंत्री मोदी महाराष्ट्र पाई ना पसंद महाराष्ट्र योजना आरंभ करिसंती। से एक प्रेस नोट जारी करी कहते जे गत 10 वर्ष मध्य महाराष्ट्र को खंडिया खाबरा करा जायछि एवं मुंबई लूट होइछि, किंतु महाराष्ट्र प्रत्येक बजेट रे निराश होइछि। महाराष्ट्र को आउ केते अन्याय सहिबा को पड़िबो जे पर्यंत दिल्लीर जोता चाटुथिबा एक असंवैधानिक सरकार थिबो ए जाय एही अन्याय जारी रहिबो बोली कहचंती उद्धव ठाकरे। परवर्ती खबर आयरन बटिका खाई 30 छात्र छात्री असुस्थ। घटना 2 मैडम निलंबित। पारादीप लोकपड़ा स्थित एक सरकारी प्राथमिक विद्यालय 30 जन छात्र छात्री आयरन बटिका खाई असुस्थ हो पड़ती। यह घटना पर कुजुंग ब्लॉक शिक्षा अधिकारी बीईओ तुरंत कार्यानुष्ठान ग्रहण कर प्रधान शिक्षयित्री मंजुलता सामल और सहकारी शिक्षयित्री दीप्ति स्वाई को निलंबित कर खबर रही। परवर्ती खबर कानाडा मंदिर उपर आक्रमण। भंगारुजा पर कांतरे हिंदू विरोधी मंतव्य लिखिले उपद्रवी। कानाडार पुणी थे हिंदू मंदिर को टार्गेट। एडिमंटन सहर में बीएपीएस स्वामी नारायण मंदिर में भंगारुजा और कांतरे हिंदू विरोधी कथा उल्लेख रही। यह घटना को कानाडा स्थित विश्व हिंदू परिषद समालोचना कर सरकार को देश में बढ़ुवा चरमपंथी विचारधारा विरोध में कार्यानुष्ठान दाबी कर। परवर्ती खबर बजेट में ओडिशा को अणदेखा कर नवीन पट्टनायक। केंद्र अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण गतकाली संसद में बजेट उपस्थापन करते। तेबे एही बजेट में ओडिशा को अणदेखा कर कौन स्वतंत्र अनुदान घोषणा कराई नहीं बोली विरोधी दल नेता नवीन पट्टनायक कहते। आंध्र प्रदेश एवं बिहार पाई कोटी कोटी टंका अनुदान पाई स्वतंत्र पैकेज घोषणा करा जायछि, किंतु ओडिशा को ठकी देइचंती बोली नवीन पट्टनायक कहते। परवर्ती खबर टिकस ओडिशा पाइब 56,473 कोटी। आयकर सर्वाधिक 19,530 कोटी। 2024-25 वर्ष पाई आगत केंद्र बजेट ओडिशा टिकस एवं शुल्क बाबद 56,473 कोटी 74 लाख टंका पाइब। 2023-24 बजेट ओडिशा को ए बाबद 50,011 कोटी 67 लाख टंका मिलिथिला। तेणु गत बजेट तुलन में चलित बजेट में 64,062 कोटी 7 लाख टंका अधिक मिली। केंद्र सरकार को टिकस और शुल्क राजस्व गत वर्ष तुलन में 1,42,717 कोटी 57 लाख टंका बढ़ी ओडिशार प्राप्य बढ़ी। चलित बजेट में देशर 28 राज्य को टिकस शुल्क बाबद मोट 12,47,211 कोटी 28 लाख टंका प्रदान करा खबर मिली। परवर्ती खबर केंद्र बजेट को नहीं बीजेडी सांसदों को प्रतिक्रिया। कहले ओडिशार हक पाई लड़ाई करिवु। केंद्र अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण गतकाली संसद में बजेट उपस्थापन करिसेंती। बजेट को नहीं सांसद मुन्ना खां प्रतिक्रिया रखी कहते जे आज जो केंद्र बजेट आगत होइछि सेतिरे ओडिशा पाई कोनोसी पैकेज दिया जाय नाही। ओडिशा को स्वतंत्र राज्य पाइया देवा को आमे दाबी करिथिलु, किछि दियागला नाही। स्पेशल पैकेज किछि दियागला नाही। केवल लॉलीपॉप धराइला भली टूरिज्म पाई किछि पैकेज देइचंती।
तार किछि मूल्य नाही। बिहार को आंध्र प्रदेश को भल पैकेज देइचंती किंतु जेउ कथा से माने कहउतले डबल इंजिन सरकार हेले आमे बहुत किछि करिवु बोली से माने डबल इंजिन सरकार रे किछि देई नांती ओडिसा को ठकिचंती बोली कहिचंती मुन्ना। दर्शक बंधु एबे देखिबा शेष खबर 5 दिन हेला आउ देखा देउ नांती जो बाइडेन। रहस्य कौन? एथर निर्वाचन लड़िबेनी अमेरिका राष्ट्रपति जो बाइडेन ए कथा से निजे कहिचंती। निजकु से निर्वाचन ठारू दूरेई रहिचंती। तेबे से काईकि निर्वाचन ठारू दूरेई रहिले यार पचर कारण कौन कौन रही रहस्य या नहीं एवं सोशल मीडिया रे खूब चर्चा आरंभ होईची। सोशल मीडिया रे अनेक कहउचंती तांको स्वास्थ्य अवस्था खराब थिबारु से निर्वाचन ठारू दूरेई जाइचंती। एमिति कि से जनसाधारण को आखि आगो को मध्य आसुनाहांती बोली खबर मिली। दर्शक बंधु आज एतिकी खबर गुड़िक केमिति लागिला कमेंट रे मतामत दियंतु। चैनल रे नवा थिले सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑल रे दबाई भल पाइबा स्वरूप गोटे गोटे लाइक रखिबा को भूलंतु नाही। नमस्कार, जय हिंद।